बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. शुड आई स्पीक इन उर्दू और इंग्लिश? इट कैन बी बायलिंगुअल. आप जैसे किया हुआ है प्रिपेयर, आप उस तरह कर लें. हमारी ऑडियंस दोनों समझती है मोस्टली. ओके. मुझे मालूम होता तो मैं अर्लियर सेशन में भी आ जाता. एजुकेशन भी मेरा एक एरिया ऑफ इंटरेस्ट है, और स्पेशली इदरीस खमीसा साहब मौजूद थे तो मुझे मालूम नहीं था. एनीवे, ओके. सो माय टॉपिक टुडे इज पाकिस्तान इकोनॉमी एंड चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज. कैन यू अलाउ मी टू शेयर माय स्क्रीन? जी, आई हैव अलाउड दैट नाउ. ओके. ओके. टॉपिक इज पाकिस्तान इकोनॉमी चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज. सो फर्स्ट वी विल सी व्हाट आवर मेजर इश्यूज आर. I'm sorry, I'm just trying to adjust my screen. It's okay. Okay. I think now we can view it properly. Okay. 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 So the major issues, first of all, we have three basic deficits in Pakistan economy. The first one is budget deficit, which means that our revenue is falls short of our expenditure. So our expenditure is far more than our revenue. Our tax revenue, in other words, is less than our government expenditure. The second deficit is balance of payments deficit. Balance of payments is a record, is a statement of all the transactions, all the money inflow and outflow from a country. So our inflow from other countries is less than our outflow. So we have a balance of payments deficit. And the third deficit is investment deficit, which is related to our savings, our national savings. So national savings are not enough to support investments. That's why we need to borrow from other countries. There are several reasons. It's beyond the scope of this presentation why our imports are more than our exports. Unfortunately, despite the depreciation in rupee, lately we have had about 45% depreciation in our rupee, but still our exports are not competitive. We have not been able to gain from this depreciation of rupee in terms of increase in exports. Our imports are still more than our exports. Similarly, budget deficit is high because we cannot collect enough taxes. At the moment, our government expenditure is about 8,000 billion rupees, but our tax revenue is about half of that. About 4,000 billion rupees is our tax revenue. In fact, it was 3,900 billion rupees last year. So our tax revenue is falls short of that. The second major issue is our energy costs. The electricity and the petroleum prices are very high, and it makes an industry
unviable, it is not viable to do business because the costs are very high, petroleum costs and energy costs are very high. Similarly, we have the problem of external debt. At the moment, the Pakistan's external debt is $115 billion. I will give you a comparison how it has been increasing over the last few years. It was $95 billion 2 years ago, and now it is $113 billion now. Then we have the issue of circular debt, which is related to our power sector. You know that our power distribution companies, they cannot make enough money, they cannot collect enough revenue from the customers, and since their revenue is short of their expenditure, so they are in loss. Power distribution companies are in loss. When they are in loss, they are unable to pay their dues to the IPPs, independent power producers, and when they cannot pay to independent power producers in turn cannot pay to the oil companies to purchase oil from them. So this is a vicious circle, and it has been in this circular debt has been increasing and has put a tremendous amount of pressure on our economy. At the moment it is about 2.1 trillion rupees, 2100 billion rupees, this circular debt. Then again, high defense expenditure, because of our geostrategic position. We are in a geographical region. We have a hostile enemy at our eastern border, and we have to have a large army and high defense expenditure. So that is one of our major issues. Then when we borrow from other countries and from other multilateral agencies, they dictate their policies. So we have the issue of foreign dictated development path. We are not free to choose our own development path. We are dictated by powers like United States, and in turn by institutions like IMF and World Bank. We are not free to choose our own development path. Then the next is low workforce productivity. It is related to our education system and our training system. Our workforce is not skilled enough and not educated enough to have productivity which is comparable to the productivity of workforce in other countries. We have the problem of high inflation and a free floating exchange rate. Our exchange rate is completely free floating now. It has been a managed exchange rate regime a few years ago, and our exchange rate was at a level which was suitable for our economy, but in the last year the exchange rate has like the rupee has depreciated tremendously, and since we import more than we export to other countries, so it has created a burden on our economy. Then we have social evils, corruption and nepotism. We have our tax system which needs reforms. Another issue, a major issue, is poverty, and poverty and income disparity has been increasing, and lately the numbers are more than 40%, about 50% of our population is lying below poverty line,
एंड देन वी हैव द इशू ऑफ बिजनेस एवर्स पॉलिसीज. आवर गवर्नमेंट पॉलिसीज आर नॉट बिजनेस फ्रेंडली, दे आर हॉस्टाइल टूवर्ड्स बिजनेस एंड दे डिस्करेज हेल्दी बिजनेस एंड बिजनेसिस कैन नॉट फ्लरिश इन सच एनवायरमेंट. Then we have the issue of governance and political environment. There is a lot of polarization in our political system, and you see the same political party when they have they are in opposition, they have a different set of economic policies. When they come to government, then they adopt a different set of economic policies. It's due to this strong polarization and blame game in our political system, and similarly there is no coherence in the federal and provincial system. Federal government has one set of policies, and provincial governments, they have another set of policies. Similarly, we have losses in state owned enterprises. There are about 85 government-owned companies working under different departments, and these 85 government companies, they are making huge, most of them are making huge losses. Some of them are profitable, like OGDC is profitable, so some of them are profitable, but most of them, PIA, railways, steel mills, they are all making huge losses. About 900 billion rupees annually are lost in these state-owned enterprises. Then our agriculture sector is very archaic. There are water shortages and there is no food security. Okay, let me give you a comparison of the last government with the current government. The last government, which, so I have these 2018 numbers about the key economic indicators of Pakistan. So growth rate, GDP growth rate in 2018, it was 5.5%. currently in this year it was 1.9% last year, and currently for the first time in Pakistan's history, our GDP growth rate has gone into negative. So this year our GDP growth was minus 0.4%. In fact, our economy shrinked by 0.4% last year. Inflation rate 2018 was 4.7%. Then last year it was 6.8%, and now today it is 11%. So prices are going skyrocketing. It is 11%, double digit inflation. Interest rate in 2018 was 6.5%. Last year it was 12.3%, and now it is 8%. Rupee exchange rate against dollar in 2018, it was 115 rupees for $1. Last year it was 154 rupees, and this year it is 165. In fact, it is more than that now. I think it is 168 rupees now. So the rupee is continuously sliding, and it has caused many problems for Pakistan. Official state bank reserves in 2018 were $10 billion. Last year it was $7.3 billion, and now at this moment it is $12 billion. This is because of the loans we have got from IMF and from other countries. Our official reserves have increased. Okay, GDP, according to the current exchange rate,
इट वॉज $315 billion इन 2 years ago, it was $315 billion. So, in fact, when we take our economy, our GDP, which is currently $4.1 trillion, when we take it at the current exchange rate, which is 168 rupees to $1, our economy in dollar terms have shrinked actually. So it was $315 billion in 2018, and it is $263 billion now, according to the current dollar rate. Also, our per capita GDP, it has shrinked for the consecutive second year. It was $1,652. It means income per person, per capita means per person, $1,652 it was in 2018. It has shrunk to $1,355 now. So for the last 2 years, in dollar terms, income of an average Pakistani has decreased. Budget deficit was 6.6% of GDP in 2018, and it has increased to 10% of GDP in the current year. Public debt, which includes external debt as well as domestic debt, it was 72.5% of GDP in 2018. Currently, it is 90% of GDP. So, like whatever we produced, 90% we owe it to other companies, either other entities, either foreign or domestic. Okay, governance issues. There are issues of political stability, consistency, and coherence among different layers of government. Since governance and politics is related to economy, we cannot have a good economy if we do not have a stable political system or a stable democracy or whatever political system, even if it is dictatorship. But if we do not have a stable political system, we cannot have a healthy economy. So politics and economy, they are both related. There is no consistency in policies. Like the current government, they had announced that we will not go to IMF to get loans, and they said that we will break the begging bowl. But for the first year, they refused to go to the IMF, and Pakistan needed some support from some outside support, because we had balance of payment problems. We had to pay to other entities outside Pakistan, and we did not have money. But the government had announced that we will not go to IMF, so we suffered due to this policy, because there was no alternative planning. If we don't go to IMF, then we should have had some other alternate for that. But since the government did not have an alternate, so we lost this 1 year. And in the second year of this government, then they went to the IMF to get loans. So there is no consistency. Again, there is no coherence between different layers of government, the federal layer, the provincial layer, and the local district layer. Then agreement on economic direction of the country. You see, there has to be an agreement on major policies among all the political parties and among the stakeholders. Because when government changes, then
suddenly the previous policies become redundant and we adopt new policies and the previous projects are abandoned. So this results in loss to the economy. Like there were several mega projects the last government started, and when the current government came to power, they did not pay attention to those projects. There were motorways, there were metro projects, there were other infrastructure projects, even CPEC. So there was no continuation in policies. That is why an agreement on major policies is necessary. Agreement among the different political parties so that there is continuation of policy if government changes. Similarly, business community is not taken into confidence. Business community should be part of decision making. They should be their representatives should be part of like forums in Ministry of Commerce, Trade Development Authority, and similar ministries and departments. There should be a mechanism to incorporate advice of business community. Since they are not taken into confidence, their feeling, the business community's feeling, is that policies are being imposed on them and they are not happy about that. Lately they are feeling that they are being intimidated, they are being harassed, and they are being forced, and the whole business environment is not the whole environment is not business friendly. Then and since economy runs on private sector, private businesses, private corporations, they are the engine of the economy. So if they are not taken into confidence, if they are not happy, then there will be problems in all sectors of economy. Then there is policy making should be free from foreign pressures. This is a very important point. Our current development model, it is all based on foreign dictation. We are being dictated by IMF and by other global powers through IMF, and we are being forced to adopt policies which are not in accordance with our national priorities. So our economy, its demand is that there has to be if we have economics students in the audience, then you probably have heard about supply side economics. Supply side economics is a theory that says that we should facilitate businesses, private businesses, and reduce their costs and reduce taxation on them in order to provide them an opportunity to flourish. So if businesses will flourish, ultimately they will be able to pay more taxes. This is also the theory of the historian Ibn Khaldun. Ibn Khaldun, his theory was to reduce taxes, and when you reduce taxes, the government's tax revenue will in fact increase by reducing taxes, because more people will be willing to pay taxes if you reduce the tax rate. And consequently the overall volume of government's revenue will increase. So this is supply side economics, that you should facilitate private businesses, you should help them to bring their costs down,
एंड व्हेन दे अर्न सम प्रॉफिट देन यू टैक्स योर प्रॉफिट एंड हैव डायरेक्ट टैक्सेशन एंड योर रेवेन्यू विल इनफैक्ट इंक्रीज योर टैक्स रेवेन्यू विल इंक्रीज. आई वुड लाइक टू इंटरप्ट यू ओवर हियर अ बिट. व्हाटएवर वी आर सीइंग इंप्लीमेंटेड राइट नाउ इज क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम व्हाट यू आर सीइंग. अभी तो जो हो रहा है उसमें बिल्कुल इसके उलट सारा कुछ हो रहा है. तो क्वेश्चन आंसर्स भी लोग पूछ रहे हैं, तो आप इसको इस कॉन्टेक्स्ट में भी ज़रूर बताइएगा कि इससे निकलने के रास्ते क्या हैं. मतलब बिजनेस को फ्लरिश करना चाहिए ये तो हम समझ रहे हैं, मगर एट द मोमेंट बिजनेसेस तो बंद होते हमें नज़र आ रहे हैं, और कोविड के बाद तो हम बहुत ज़्यादा इसको देख रहे हैं. तो नौजवानों के लिए व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड, कौन से बिजनेसेस ऐसे हैं, कौन से प्रॉस्पेक्ट्स ऐसे हैं जो ये कर सकते हैं, गवर्नमेंट के लिए क्या ऐसी पॉलिसीज हो सकती हैं जो कि वो करें, क्योंकि बच्चे सवाल पूछ रहे हैं कि ये इकोनॉमिक एजुकेशन फॉर स्टूडेंट्स की भी बात हो रही है और प्रायोरिटाइजेशन की भी बात हो रही है, हाउ डू वी चेंज सिस्टम विदाउट टेकिंग लोन्स, इसकी भी बात हो रही है. तो इस पर भी आप साथ साथ ज़रूर गाइड कीजिएगा, एंड इट कैन बी बायलिंगुअल, आप बेशक उर्दू में भी गाइड कर दीजिएगा इनको. Can you hear me? जी जी, लुकमान भाई आपके पीछे कुछ शोर आ रहा है, पता नहीं शायद पंखे का है या किसी चीज का, आप चेक कीजिएगा अगर वो आहिस्ता हो सकता है. पंखा बंद कर दें. यहाँ से अच्छा, ये तो मैं ऐसे यानी बेसिकली मैक्रो इकोनॉमी के बारे में आपको बता रहा हूँ, यानी कौन सा बिजनेस करना चाहिए कौन सा बिजनेस नहीं करना चाहिए, ये तो एक बिल्कुल ऑल टुगेदर डिफरेंट टॉपिक है. जी जी. तो इस वक्त जो हमारा टॉपिक है वो पाकिस्तान इकोनॉमी, उसकी मैक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में है. जी जी. तो अगर हम लोन्स नहीं लेंगे और ज़ाहिर है कि हमें तकलीफ तो होगी और ये टफ सिचुएशन होगी, क्योंकि हम पिछले जो हमारा पूरी हिस्ट्री है 73 इयर्स की, तो इसमें हमें आदत पड़ गई है अपने जो डेवलपमेंट को थ्रू लोन्स फाइनेंस करने की, और हमने कभी भी ये नहीं सोचा कि ये लोन्स हमने रीपे करने हैं, और इस लोन की वजह से जो हमें कुशन मिला है, जो हमें थोड़ी सी स्पेस मिली है, तो उसके ज़रिए से हम अपने आप को इस काबिल बना दें कि हम अपनी इकोनॉमी को अपने रिसोर्सेज पर डेवलप कर सकें. इसलिए जब ये पॉलिसी और ये फ्रेमवर्क हम चेंज करेंगे तो ये एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन होगी, इसका कोई इजी सॉल्यूशन नहीं होगा, लेकिन इसके बगैर कोई चारा नहीं है इसके बगैर, क्योंकि हम अपने रोटी मैंने भी नहीं थी खाई, आप नहीं है ब्रेड मैंने अपने खुद ही लिए थे, डोंट वरी. ये ये प्लीज म्यूट कर लीजिएगा माइक सपने, ये सॉरी वर्चुअल प्लेटफॉर्म्स के ये भी एक चैलेंज रहता है. तो जो हम अगर सेल्फ रिलायंस की तरफ जाएंगे और अपने रिसोर्सेज पर करेंगे तो हमें ज़ाहिर है कि फिर डिफरेंट स्ट्रेटजी अडॉप्ट करनी होगी. उसमें हम जो है वो यानी अगर गवर्नमेंट, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं कि जहाँ पर गवर्नमेंट को फैसिलिटेट करना होता है, जैसे आपके नॉर्दर्न एरियाज़ की जो टूरिज़म है, वहाँ अगर गवर्नमेंट फैसिलिटेट कर दे और प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट करे कि वो वहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के रिजॉर्ट्स बनाएं, प्रोवाइडेड के रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो गवर्नमेंट बना ले, और उसके बाद प्राइवेट सेक्टर को वहाँ पर जगह दे दे, उनको फैसिलिटेट कर ले, उनके साथ कोऑपरेट करे कि वो वहाँ पर रिजॉर्ट्स बना लें, तो एक बहुत बड़ा जो आपकी इकोनॉमी का सेक्टर वहाँ पर आपके नॉर्दर्न एरियाज में डोमेस्टिक टूरिज्म का खुल सकता है. आप फॉरेन टूरिज्म को तो को बात की बात है, जो पाकिस्तान के अंदर से जो टूरिस्ट हैं तो वो भी यानी मिलियंस की तादाद में जाते हैं, आजकल भी जाते हैं. अगर इस सेक्टर को हम मजीद डेवलप, और इसके लिए गवर्नमेंट ने सिर्फ फैसिलिटेट करना है प्राइवेट सेक्टर को, इनको इन्वाइट करना है,
और उनको एक रास्ता दिखाना है कि कैसे वो अपने बिजनेस को यहाँ डेवलप कर सकते हैं। इसी तरह से बहुत सारे एवेन्यूज हैं जहाँ पर आप प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट कर सकते हैं। इसी तरह से आप अपना जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं वहाँ पर काफ़ी यानी उनके पास काफ़ी सरमाया है। अगर आपके मुल्क में बिजनेस फ्रेंडली एनवायरनमेंट होगा, अगर वो फील करेंगे कि यहाँ पर हम इन्वेस्ट करेंगे तो उसका हमें प्रॉफिट मिलेगा, तो ओवरसीज पाकिस्तानीज के पास बहुत सारा पैसा है, उनको हम इनवाइट कर सकते हैं। तो इस तरह से इसको प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने के मुख्तलिफ तरीके हो सकते हैं। यानी फॉरेन लोन्स जो है वो वाहिद तरीका नहीं है, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हमारी गवर्नमेंट्स को ये एक इजी वे आउट नजर आता है और उन्होंने कभी सोचा नहीं है कि हम अपने रिसोर्सेस जनरेट करें और अपने कैपिटल की बुनियाद पर। इसी तरह से हमें अगर अपना कैपिटल हम जनरेट करना चाहते हैं तो हमें सेविंग्स की जो हमारी कैपेसिटी है उसको भी बढ़ाना होगा। वो प्राइवेटली भी, इंडिविजुअल की सतह पर भी और कॉरपोरेट सतह पर भी हमें यानी सेविंग्स की जो कैपेसिटी है उनको, क्योंकि सेविंग्स जो हैं वो फिर इंटर्न इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट होती हैं, तो अगर हमारी सेविंग की प्रोपेंसिटी ज़्यादा होगी, ज़्यादा कंजम्पशन की बजाय हम सेविंग पर फोकस करेंगे। इस वक्त बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं कि जो स्पेशली जो हमारा इलीट तबका है, बहुत सारी लग्जरीज जो हैं वो ऐसी हैं जो उनकी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन वो ये जो बहुत कीमती गाड़ियां हैं, लग्जरी आइटम्स हैं, वो एक बड़ी लिस्ट है लग्जरी आइटम्स की जो कि यानी जिंदगी की जरूरियात में से नहीं है। चूंकि उनके पास बेतहाशा पैसा है तो वो उसको अयाशी में उड़ा देते हैं। तो अगर एक हम अपनी सेविंग्स की कैपेसिटी को इंक्रीज करें तो उसके नतीजे में हमारी इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो इंक्रीज होंगी और हम फॉरेन कैपिटल की बजाय डोमेस्टिक कैपिटल पर हम इन्हिसार कर सकेंगे। ये जाहिर है कि ग्रेजुअल प्रोसेस होगा, ये बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि एक एक, एक सुबह जो है हम उठे और बिल्कुल हमने एक लाइन लगा दी कि बस हम, बल्कि एक ओवर इयर्स या ओवर अ डेकेड ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस होगा। फिर हमारे पास इशू है इम्पोर्टेंस ऑफ डेटा मैनेजमेंट इन डिसीजन मेकिंग। यानी हमारे गवर्नमेंट के पास डेटा मैनेजमेंट की जो कैपेसिटी है वो बहुत उसकी कमी है। इसका एक मजहर जो है वो हमने अभी कोविड के दौरान देखा कि गवर्नमेंट के पास कोई डेटा मौजूद नहीं था कि कौन से लोग जो हैं वो ज़्यादा वल्नरेबल हैं और कहाँ पर हमने ज़्यादा टेस्टिंग करनी है, कौन से लोगों को हमने आइसोलेट करना है, इस तरह का कोई डेटा अवेलेबल नहीं था। और बिल्कुल यानी एडहॉक किस्म के स्टेप्स जो है वो गवर्नमेंट ले रही थी। तो ये सिर्फ एक इसी तरह से जो फिर जो हमारा सोशल सिक्योरिटी या सोशल सेफ्टी का नेटवर्क है, जो गरीब लोगों को प्रोटेक्ट करने का जो नेटवर्क है, उसका भी कोई यानी अच्छा डेटा हमारे पास मौजूद नहीं है। इस वक्त अगर हमारे 10 करोड़ लोग वो पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं तो हमारे पास उन 10 करोड़ लोगों का डेटा नहीं है, उनके नाम नहीं है, उनके एड्रेसेस नहीं है, उनके फोन नंबर्स नहीं है, उनका ऑक्यूपेशन के वो क्या करते हैं, उनका फैमिली साइज क्या है, वो किस रीजन में है, कहाँ पर रहते हैं, ये सारा डेटा जो है ये हमारे पास अवेलेबल नहीं है। आप इससे अंदाजा लगा रहे हैं कि जो नॉन एग्रीकल्चरल सेक्टर है, यानी एग्रीकल्चर सेक्टर के अलावा जो हमारी लेबर फोर्स है वो तकरीबन 62 मिलियन है। 6 करोड़ 20 लाख लेबर फोर्स एग्रीकल्चर सेक्टर के अलावा, तकरीबन इतनी ही एग्रीकल्चर सेक्टर में भी है, तकरीबन 50% ये 50-50 है ऐसे। तो ये 10 करोड़ जो गरीब लोग हैं, अब इनका डेटा हमारे पास नहीं है। हमारे पास जो सोशल सेफ्टी का हमारा इदारा है, EOBI उसको कहते हैं, फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है,
उसके पास जो रजिस्टर्ड लोग हैं इस तरह के वो 2.6 मिलियन हैं, यानी 26 लाख लोग हैं, जबकि ये लोग जो हैं इनकी तादाद जो नॉन एग्रीकल्चर लेबर है ये 6 करोड़ 20 लाख है। तो आप अंदाजा लगा लें कि क्या हमारा प्रोपोर्शन जो है उसका डेटा अवेलेबल है। तो रिलायबल डेटा अगर ना हो तो गवर्नमेंट जो है वो डिसीजन मेकिंग भी नहीं कर सकती, और जहां जहां पर उन्होंने गवर्नमेंट ने इंटरवेंशन करनी है वो इंटरवेंशन भी नहीं हो सकती। इसके लिए डेटा मैनेजमेंट ऑर्गन जो है, चाहे वो नादरा की शक्ल में हो, क्योंकि नादरा के पास एक बहुत बड़ा डेटा है, एक फोकल पॉइंट गवर्नमेंट का होना चाहिए जहां पर सारा डेटा हमारा जमा होता है। इसका एक फायदा ये भी होगा कि इसको करंट सिस्टम में जो डुप्लीकेशन होती है, जैसे हम अगर किसी गवर्नमेंट किसी गरीब आदमी को सपोर्ट कर रही है, तो एक तरफ तो वो लोग हैं जो कि निग्लेक्ट हो रहे हैं, जो इसमें इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ फिर ऐसे लोग भी हैं जो कि दो दो दफा रजिस्टर्ड हैं, वो एक जगह से भी हेल्प ले रहे हैं, दूसरी जगह से भी हेल्प ले रहे हैं, तो ये डुप्लीकेशन को भी अवॉइड किया जा सकता है। फिर एक और इशू जो गवर्नेंस का है वो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स हैं, जो हमारा सिविल स्ट्रक्चर, सिविल सर्विसेज का स्ट्रक्चर है, ये कॉलोनियल दौर का है, अंग्रेजों के जमाने का है, और अंग्रेजों ने अपने जरूरियात के मुताबिक ये सिविल स्ट्रक्चर बनाया था। हमने उसी को, यानी वो जो साब कल्चर है, जो वीआईपी कल्चर है, उसी को हमने एज इट इज लिया और उसमें कोई रिफॉर्म्स नहीं की। बहुत ज्यादा ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है हमारा और बहुत ज्यादा रेड टेप है, यानी किसी का काम सरकारी दफ्तर में, अगर किसी का काम पड़ जाए, किसी थाने में आपका काम पड़ जाए, कचहरी में आपका काम पड़ जाए, किसी किसी भी इदारे के अंदर जो लोग स्कूल्स और कॉलेजेस में हैं, अगर सेकेंडरी बोर्ड के अंदर आपका काम पड़ जाए, तो जाहिर है आपके दिल में उस दफ्तर के अंदर जाते हुए एक खौफ सा महसूस होता है, क्योंकि वहां जो लोग बैठे हुए हैं उनका जो एटीट्यूड है वो फ्रेंडली नहीं है, और वो हमेशा आपकी जेब से कुछ निकालने के चक्कर में होते हैं। तो ये जो पूरा हमारा सिविल स्ट्रक्चर है, सिविल सर्विस का स्ट्रक्चर, इसमें रिफॉर्म्स की जरूरत है। इसका इंसेंटिव पैकेज भी जो है वो चेंज होना चाहिए। अगर फिर जो है उसके अंदर इसकी जरूरत है कि जो प्रोफेशनल्स हैं, जो रेलेवेंट प्रोफेशनल्स हैं, अब जैसे अगर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है तो वहां अगर कोई सिविल सर्विस से आ गया है जिसको एग्रीकल्चर का कुछ भी पता नहीं है और वो हमारी एग्रीकल्चर पॉलिसी बना रहा है, तो जाहिर है कि वो अंधेरे में तीर चलाएगा, क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि एग्रीकल्चर सेक्टर की जरूरियात क्या हैं, इनको प्रॉब्लम्स क्या हैं, इश्यूज क्या हैं, उनको एड्रेस कैसे किया जा सकता है, उसकी कोई फॉर्मल ट्रेनिंग, कोई डिग्री एग्रीकल्चर में वो उसकी नहीं होती, वो सिविल स्ट्रक्चर से जो है वो इंडक्ट होता है। तो इसलिए हमारे मुख्तलिफ जो ऑफिसेज हैं, आपका जो खुद प्लानिंग कमीशन है जो पूरी इकोनॉमी की प्लानिंग करता है, उसके अंदर इकोनॉमिस्ट की तादाद ना होने के बराबर है। सारे ब्यूरोक्रेट्स हैं वहां पर, मेजॉरिटी वहां पर ब्यूरोक्रेट्स हैं। इसलिए जो डिपार्टमेंट है वहां पर रेलेवेंट प्रोफेशन के लोग, प्रोफेशनल्स जो हैं उनकी इंडक्शन, तो ये मुख्तलिफ जो सिविल सर्विस के रिफॉर्म्स हैं वो एक हमारे मुल्क की और इकोनॉमी की जरूरत है। फिर इसी तरह से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, कंसिस्टेंसी का हमने जिक्र किया। अच्छा जी, अब हम मैं ब्रेक कर लूं, कोई किसी ने बात करनी हो तो। अगर कोई कुछ पूछना चाह रहे हैं तो अनम्यूट करके प्लीज पूछ लें। इफ अस्सलाम एनीबडी वालेकुम है। सर ओके जी। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी। सर, मेरा आपसे क्वेश्चन है। आप एक बड़ा जबरदस्त, आपने हमें सारा फिगर्स वगैरह बताए हैं, सिचुएशन बताई है करंट हमारे मुल्क की। तो सर, जैसे आपने बताया कि स्कोप है इस वक्त टूरिज्म डेवलपमेंट का सर, तो हम उसको किस तरह मतलब लेके जा सकते हैं अपना
एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं उसके बारे में, या होटल वगैरह जाकर, या उसके लिए आप हमें थोड़ा सा टिप्स दें, इसको कैसे शुरू कर सकते हैं? देखें, जैसे मैंने कहा कि आज का टॉपिक हमारा जो है ये तो पाकिस्तान की मैक्रो इकोनॉमी के बारे में है, जो रेलेवेंट अगर मुख्तलिफ सेक्टर्स के बारे में, तो जो उस सेक्टर के एक्सपर्ट्स हैं वो लोग बता सकेंगे। जो लोग टूरिज्म के बिजनेस में हैं वहाँ से अगर आप किसी स्पीकर को इनवाइट करेंगे तो वो उस सेक्टर के बारे में स्पेसिफिक वहाँ पर क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या चैलेंजेस हैं, वो आपको बता सकेंगे। लेकिन मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि इस सेक्टर में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। इवन अगर आप यानी ऐसे कोई कंपनी बना लें चंद लोग मिलकर कि जो मैनेज्ड टूर्स करवा सकते हो, तो इसकी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है, क्योंकि जो लोग जाते हैं उनको मुख्तलिफ किस्म की मुश्किलात पेश आती हैं, रिजर्वेशंस की मुश्किलात होती हैं, वहाँ लोकल ट्रांसपोर्ट की मुश्किलात होती हैं मुख्तलिफ किस्म की। तो अगर कोई कुछ लोग मिलकर जो है वो इस तरह की एक कंपनी बनाए तो इसमें एक अपॉर्चुनिटी मौजूद है। लेकिन चूंकि ये आज के हमारे टॉपिक के स्कोप से बाहर है मुख्तलिफ सेक्टर की, तो मेरा ख्याल है कि इसमें बेहतर कि किसी नेक्स्ट सेशन में टूरिज्म सेक्टर के किसी फर्द को बुला लिया जाए जो कि इस बिजनेस में है ऑलरेडी। ठीक है, आप मेरा ख्याल कंटिन्यू कीजिएगा, अगर कोई और सवाल होगा फिर हम एंड पे क्विकली ले लेंगे क्योंकि टाइम जो है वो काफी हो रहा है, तो इसलिए। जी ठीक है, कितना टाइम हमारे पास है अभी? आप देख लीजिएगा, 10 मिनट्स और में मेरा ख्याल है इसको अगर आप कर सकते हो वाइंड अप। अच्छा ठीक, हाँ जी, थैंक यू, शुक्रिया। अच्छा, सीपैक जो है वो एक इम्पॉर्टेंट जो प्रोजेक्ट है इस वक्त पाकिस्तान का, और पिछले कोई 5 साल से आप मुसलसल इसका जिक्र सुन रहे हैं कि ये एक गेम चेंजर है। तो मेरी ओपिनियन में सीपैक गेम चेंजर नहीं है बल्कि ये एक इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है। गेम चेंजर जब हम कहते हैं तो उससे ये तासुर मिलता है कि हम हाथ पर हाथ रखकर हम बैठे रहेंगे और चाइना जो है वो मिरेकुलसली कुछ ऐसा कर देगा कि वो बिल्कुल वो गेम चेंजर हो जाएगा और हमारी इकोनॉमी जो है वो चंद सालों में इम्प्रूव हो जाएगी। ऐसा नहीं है, क्योंकि हर मुल्क जो है वो अपनी प्रायोरिटीज़ के मुताबिक काम करता है। चाइना ने अगर सीपैक बनाया है तो उसकी अपनी प्रायोरिटीज़ हैं और उसकी प्रायोरिटीज़ ज़्यादातर डिफेंस रिलेटेड हैं, क्योंकि चाइना की एक कमज़ोरी है वो साउथ चाइना सी में, जिसको स्ट्रेट ऑफ मलाका कहते हैं, तो वो एक नैरो पैसेज है और वहाँ पर यानी कई दफ़ा अमरीकी और चाइनीज़ नेवी की आपस में टेंशन हो जाती है और उस फ्रिक्शन की वजह से चाइना के जो ट्रांसपोर्ट है, जो शिप्स हैं, वो वल्नरेबल हो जाते हैं। तो चाइना के लिए बहुत ज़रूरी था कि वो एक अल्टरनेट रूट जो है वो अपने लिए डेवलप करता कि अगर किसी भी ऐसे इवेंट में अगर स्ट्रेट ऑफ मलाका को बंद कर दिया जाए चाइनीज शिप्स के लिए, तो उनके पास अल्टरनेट रूट उनके पास अवेलेबल हो। तो उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो अपना स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव है। अच्छा, हमारे लिए गेम चेंजर नहीं है लेकिन हमारे लिए एक बहुत बड़ी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है सीपैक, और चूंकि ये 46 बिलियन डॉलर्स यहाँ पर चाइना इन्वेस्ट कर रहा है और उसके नतीजे में रोड्स का नेटवर्क बन रहा है, उसके नतीजे में रेलवे का नेटवर्क बन रहा है, उसके नतीजे में एनर्जी प्रोजेक्ट्स जो हैं यहाँ बन रहे हैं और उसके नतीजे में स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स डेवलप हो रहे हैं, तो ये अब हमारे लिए एक चैलेंज है, हमारी गवर्नमेंट के लिए एक चैलेंज है कि हम इस अपॉर्चुनिटी को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं, इसको गेम चेंजर में कैसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं।
अगर ये हमने कर लिया तो ये गेम चेंजर भी बन सकता है। अगर ये हमने इस चैलेंज का सामना न किया, हमने अपनी प्लानिंग न की, हमने अपने प्रोजेक्ट्स शुरू न किए, तो हमने अपनी कोई इंडस्ट्री इसमें एस्टेब्लिश ना की, तो ये हमें लेने के देने भी पड़ सकते हैं और हमारी जो इंडस्ट्री है वो इंक्रीज्ड कंपटीशन की जद में आ जाएगी और यानी उसका उल्टा हमें नुकसान भी फ्यूचर में हो सकता है। तो इसका अगर फायदा लेना है तो ये एक चैलेंज है हमारे लिए कि हम कैसे उसका, अभी तक कोई ऐसी चीज नजर नहीं आ रही जो हमारे गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं कि वो इसको गेम चेंजर बनाने जा रही है। लेकिन यह है कि स्टिल ये 15 इयर्स का एक प्रोजेक्ट है और अभी भी हमारे पास 10 साल अवेलेबल हैं इसको गेम चेंजर बनाने के लिए, अगर हम कोई ऐसे इनिशिएटिव्स ले लें, ऐसी प्लानिंग कर लें। आईएमएफ के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि आईएमएफ हमारे ऊपर वो कंडीशंस इम्पोज करते हैं जो कि उनके टेक्स्ट बुक टाइप के रिफॉर्म्स हैं। यानी देखें, एक बड़ी सीधी सी बात है कि जो हम अपनी इकोनॉमी के बारे में या हम अपने मुल्क की बेहतरी के बारे में खुद सोच सकते हैं, वो कोई बाहर का फर्द जो है, एक फॉरेन कंसल्टेंट है जिसका ताल्लुक जर्मनी से है, जिसका ताल्लुक हॉलैंड से है, जिसका ताल्लुक फ्रांस से है, उसको क्या जरूरत है हमारे बारे में फिक्रमंद होने की और हमारे बारे में प्लानिंग करने की। तो वो जो कंडीशंस हमारे ऊपर पोज करते हैं वो मैच नहीं करती हमारी जो रियलिटीज हैं, इकोनॉमिक रियलिटीज हैं हमारे मुल्क की। वो हमें कहते हैं, हमें जरूरत है कि हम अपने बिजनेसेस को थोड़ा सा ब्रेक दे दें, थोड़ा सा उनके टैक्सेस में उनको रिलैक्सेशन दे दें, उनकी कॉस्ट को हम डिक्रीज कर दें, ताकि जो एक बहुत ज्यादा प्रेशर है इस वक्त हमारे बिजनेसेस के ऊपर, वो उनको थोड़े से रिलैक्स हों। अगर हमारे बिजनेसेस कुछ कमाएंगे तो वो हुकूमत को टैक्स भी पे कर सकेंगे, अगर बिल्कुल उनका हम गला घोंट देंगे तो वो टैक्सेस क्या पे करेंगे। लेकिन जो आईएमएफ की कंडीशंस हैं वो सारी इस तरह की हैं जो कि हमारे बिजनेसेस गला घोंटती हैं। और फिर यह है कि उसके साथ बहुत सारे पॉलिटिकल जो एजेंडा जो है वो उसके साथ अटैच्ड होता है, जो वो अपने पॉलिटिकल और कल्चरल एजेंडा को हमारे ऊपर इम्पोज करते हैं। इसलिए हमें एक इंडिजिनस डेवलपमेंट प्लान की जरूरत है। हमारा टैक्स सिस्टम जो है इस वक्त, जो हम टैक्सेस कलेक्ट करते हैं फेडरल लेवल पर, वो हमारी जीडीपी का 11% है। और रूल ऑफ थंब ये है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, जो हमारे जैसे ममालिक हैं, इनका टैक्स टू जीडीपी रेशियो जो है ये 15% होना चाहिए। अगरचे जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनका टैक्स टू जीडीपी रेशियो जो है वो 30% से भी ज़्यादा का होता है, लेकिन हमारे मुल्क जैसे ममालिक जो हैं उनका एटलीस्ट 15% होना चाहिए। यहाँ जो बिल्कुल मिनिमम है 15% का, उससे भी हम कम हैं, हम 11% पर हैं। हमारे टैक्स फाइलर्स जो हैं वो 2.8 मिलियन, सिर्फ 28 लाख अफराद जो हैं, हमारी पूरी जो 22 करोड़ की आबादी है उसमें 28 लाख अफराद वो टैक्स पे करते हैं। अच्छा, एक और फ्लॉ जो है वो ये है कि हमारा टैक्स रेट जो है वो बेतहाशा हाई है, यानी कॉरपोरेट टैक्स रेट, और इसके ये खुद यानी इनकरेज करता है ये टैक्स रेट कि वो झूठ बोलने पर मजबूर करे बिजनेसेस को। 35% कौन सी कॉरपोरेशन जो है वो अपने प्रॉफिट का वो कॉरपोरेट टैक्स में देगी, और उसके पास फिर उसका यानी जो अपना उसका प्रॉफिट है वो बहुत स्क्वीज हो जाता है। इसलिए ये जो कॉरपोरेट टैक्स रेट है हमारे जैसे मुल्क के लिए ये बहुत ज़्यादा है। इसी तरह से 29% जो इनकम टैक्स का रेट है वो भी बहुत हाई है, इन दोनों को डिक्रीज होना चाहिए। इनडायरेक्ट टैक्सेस बहुत हाई हैं, डायरेक्ट टैक्सेस जैसे इनकम टैक्स है ये एक डायरेक्ट टैक्सेशन है, जनरल सेल्स टैक्स जो है ये इनडायरेक्ट टैक्स है। हमारे जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं उसका प्रोपोर्शन 60% है, इसको कम होना चाहिए, डायरेक्ट टैक्सेशन को ज़्यादा होना चाहिए। इसी तरह से जो वेल्थ है, यानी
अगर किसी के बैंक अकाउंट में अरबों रुपए पड़े हुए हैं और ये हमारा जो अमीर तबका है उनकी वेल्थ है, उनके बैंक अकाउंट्स में पड़े, उस पर कोई टैक्स जो है वो नहीं लगता। एग्रीकल्चर इनकम पर जो है वो बहुत कम, वो भी प्रोविंशियल डोमेन है एग्रीकल्चर इनकम टैक्स का, और बहुत जो मिनिमम लेवल का टैक्स लगता है, इसलिए इसको भी एट पार होना चाहिए। इनकम जहां से भी जनरेट हो और उसके ऊपर एक टैक्स लगना चाहिए, इसी तरह से वेल्थ पर टैक्स लगना चाहिए अगर हमने अपना रेवेन्यू जो है वो इंक्रीज करना है। डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी, तकरीबन 1/3 जो हमारी इकोनॉमी है वो अनडॉक्यूमेंटेड है, तो उसको डॉक्यूमेंटेशन इकोनॉमी में तब्दील होना चाहिए। ये एम्प्लॉयमेंट और सोशल प्रोटेक्शन पर हमने बात की, चूंकि टाइम शॉर्ट है तो मैं इसको स्किप कर लूंगा। हमें एक नई डेवलपमेंट स्ट्रेटजी की जरूरत है, जो हमारे इंडिजिनस जो हमारी कंडीशंस हैं, जो हमारे कौमी जरूरियात हैं, उनकी बेस पर हो। इसी तरह से हमारा जो डेवलपमेंट पाथ है हमारे अपने इकोनॉमिस्ट को बनाना चाहिए, बजाय इसके कि फॉरेन कंसल्टेंट्स जो हैं वो हमारा डेवलपमेंट। इस वक्त जो है हमारे अपने इकोनॉमिस्ट जो हैं जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, वो ये फील कर रहे हैं कि उनको बिल्कुल कॉर्नर कर दिया गया है, उनको इंक्लूड नहीं किया जा रहा इस पूरे प्रोसेस में। और जो लोग जो हैं जिनकी ज़्यादा दिलचस्पी है इस मुल्क के साथ, और जो यानी बिल्कुल एक इखलास के साथ आपको मशवरा दे सकते हैं, उनको बिल्कुल कॉर्नर कर दिया गया है और हमारी इकोनॉमी को एक फॉरेन कंसल्टेंट्स के हाथ में दे दिया गया है। रिड्यूस कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एंड कॉस्ट ऑफ लिविंग, इस पर हमने बात की। सिंप्लीफाई एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर्स, अच्छा अलाइनमेंट विद चाइना एंड रीजनल ब्लॉक्स, इस पर भी हमने। इको जो है वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें पाकिस्तान के अलावा ईरान, तुर्की, अफगानिस्तान और जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं, तो ये एक बहुत बड़ा हमारे जो वेस्ट की साइड पर एक रीजनल ब्लॉक है, इनके साथ हमारे ट्रेड रिलेशंस होने चाहिए। जैसे सिर्फ अफगानिस्तान के साथ हमारा 2012 में $3 बिलियन का ट्रेड हुआ था, लेकिन उसके बाद से जब से हमने ये बॉर्डर को क्लोज करना शुरू किया, और वो तो वो $1 बिलियन पर आ गया है। तो अगर हम यहाँ पर इन ट्रेडर्स को फैसिलिटेट करेंगे और बिजनेस फ्रेंडली एनवायरनमेंट बनाएंगे, तो हमारे जो वेस्टर्न बॉर्डर की तरफ ममालिक हैं उनके पास, उनके साथ हमारे काफ़ी ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो अवेलेबल हैं। अच्छा, हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं? टेकिंग एडवांटेज ऑफ सीपेक, क्रिएटिंग न्यू इन्वेस्टमेंट एंड बिजनेस फ्रेंडली एनवायरनमेंट, एक्सपेंड अवर आईटी एक्सपोर्ट कैपेसिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी जो हमारा जो आईटी सेक्टर है वो उसने $1.5 बिलियन की एक्सपोर्ट की है लास्ट ईयर। आपको मालूम है इंडिया ने लास्ट ईयर आईटी एक्सपोर्ट्स का वॉल्यूम जो है वो इंडिया का क्या है, $130 बिलियन जो है वो इंडिया ने आईटी एक्सपोर्ट्स की हैं, आईटी के रिलेटेड एक्सपोर्ट्स। हमारा $1.5 बिलियन है, उनका $130 बिलियन। तो ये एक बहुत बड़ा सेक्टर है जिसको डेवलप करने की ज़रूरत है। इसमें जो हमारा एजुकेटेड यूथ है वो उसके लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ खुल सकती हैं, लाखों लोग जो है वो इसमें एम्प्लॉय हो सकते हैं। और इसका तरीका ये है कि इनको इनक्रेज किया जाए, और जो हमारे अपने डोमेस्टिक कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जो डोमेस्टिक प्रोजेक्ट्स हैं इस वक्त, वो भी ज़्यादातर हम फॉरेन कंपनीज को दे रहे हैं। तो अगर हम कोई ऐसी पॉलिसी बनाएं कि ठीक है फॉरेन कंपनीज ज़्यादा कॉम्पिटेंट हैं तो वो उनको मिलना चाहिए, लेकिन अगर कोई ऐसी पॉलिसी हो कि लोकल प्रोपोर्शन हो, यानी लोकल कंपनी उनके साथ जॉइंट वेंचर में हो, तो हमारे जो आईटी कंपनीज हैं उनकी कैपेसिटी जो है वो डेवलप होगी, और अल्टीमेटली वो फिर इंटरनेशनल मार्केट में भी जा सकेंगे। वाइटलाइज एजुकेशन एंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। आप देखेंगे इस वक्त गल्फ कंट्रीज में हमारा सिर्फ मजदूर काम कर रहा है जो,
इंडिया का जो वर्कफोर्स है उसका कंपैरिजन करें तो वहाँ से बहुत सारे लोग जो हैं वो कॉरपोरेट सेक्टर में मैनेजमेंट लेवल पर वो इंडक्ट हो रहे हैं, मैनेजीरियल, और बहुत सारे कंपनीज के सीईओज हैं, सीटीओज हैं, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर्स हैं, वो इंडियन ओरिजिन के हैं। लेकिन जो हमारा वर्कफोर्स है वो बिल्कुल रॉ लेबर की शक्ल में, बिल्कुल जो हाथ पांव की मजदूरी है या टैक्सी ड्राइवर है, तो ये अटैच्ड है हमारे एजुकेशन सिस्टम के साथ और हमारे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस के साथ। और फ्यूचर के लिए अगर हमने तरक्की करनी है तो हमें अपनी स्किल्स को ऐसे डेवलप करना है कि हम जो नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी को हम डेवलप करें और हमारा जो यूथ है वो ज़्यादा बेहतर जॉब्स पर जाकर इंडक्ट हो फॉरेन कंपनीज में। इस वक्त हम अंडर थ्रेट भी हैं कि अगर सऊदी अरब चाहे तो वो एक ही यानी स्ट्रोक ऑफ पेन से हमारे लाखों लोगों को निकाल सकता है। लेकिन अगर आप कंपनीज के सीईओज हैं और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर्स हैं और इम्पोर्टेंट पोजीशंस पर बैठे हुए हैं तो उनको निकालना फिर इतना आसान नहीं होता। ये सारी हमारी एजुकेशन और ट्रेनिंग की एक खामी है। फिर ये है कि हमारे पास अपॉर्चुनिटी ये है कि हमारे पास एक बहुत बड़ा यूथ पॉपुलेशन है जो कि हम उसको प्रॉपरली प्लान प्लान करें, एजुकेट करें, ट्रेन करें, तो ये एसेट भी बन सकता है, अगर ना करें तो लाइबिलिटी भी बन सकती है। फिर ऐसे इकोनॉमिक जोन्स हम बनाएं जहां इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशंस होती है ताकि वो आइटम्स जिन पर हम फॉरेन एक्सचेंज जो है वो खर्च कर रहे हैं उसकी वो चीज़ें हम यहाँ लोकली मैन्युफैक्चर करें, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स जो हैं, तो ये एक फैसिलिटेशन गवर्नमेंट कर सकती है कि ऐसी इंडस्ट्री को और नए प्लांट और नए इक्विपमेंट, नई मशीनरी के साथ, ताकि वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज के साथ और उनकी जो कंपेटिटिव एज है उनका विज़ाविज़ अदर कंट्रीज वो इंक्रीज हो। नए डेवलपमेंट पैराडाइम जो है वो सेल्फ रिलायंस, हम अपने रिसोर्सेज पर भरोसा करें, बैरूनी कर्जों की बजाय हम ग्रेजुअली जो है वो अपने रिसोर्सेज जनरेट करें। इसके नतीजे में जो पॉलिसी डिक्टेशन है उससे हमें निजात मिलेगी। इंटीग्रेटिंग वैल्यूज इन डेवलपमेंट मॉडल, डेवलपमेंट जो किसी सोसाइटी की है, किसी मुल्क की है, किसी कौम की है, वो सिर्फ ग्रोथ रेट का नाम नहीं है, आपकी सारी जो एक होलिस्टिक डेवलपमेंट मॉडल आपका, जिसके अंदर आपके सोशल वैल्यूज भी हैं, आपके रिलीजियस वैल्यूज हैं, सिविलाइजेशनल वैल्यूज हैं, ये सारी चीजें, आपका पॉलिटिकल सिस्टम है, आपका ह्यूमन राइट्स है, जस्टिस सिस्टम है, ये सारा मिलकर जो है एक खुशहाल मुआशरा इसके नतीजे में बनता है। सिर्फ ग्रोथ रेट जो है, और वो भी फॉरेन डिक्टेटेड ग्रोथ मॉडल जिसका अभी तक कोई नतीजा नहीं निकल सका, तो वो हमें कहीं पर लेकर नहीं जाएगा। मोर पार्टिसिपेटरी एंड प्लूरलिस्टिक अप्रोच टू डेवलपमेंट, लोगों को इन्वॉल्व किया जाए, जो आपका एडवाइजरी जो फ्रेमवर्क है उसमें बिजनेस सेक्टर्स को, मुख्तलिफ सेक्टर्स के प्रोफेशनल्स को, आवाम को, पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी हो, आवाम की आवाज़ और उन अपने मुंतखब नुमाइंदों के जरिए जो है वो पॉलिसीज़ हमारे जो इलेक्टेड फोरम्स हैं उनके अंदर पॉलिसीज़ बने और जो हमारे हुक्मरान हैं वो अकाउंटेबल हों। इसी तरह से रिलायबल डेटा, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क, प्रोफेशनल एक्सपर्टीज फॉर प्रॉपर प्लानिंग, फोकस ऑन ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, इस पर हमने बात की। तो ये एक नया पैराडाइम जो है एग्जिस्टिंग फॉरेन लोन बेस्ड जो डेवलपमेंट मॉडल है उसकी बजाय हमें एक हमारी अपनी ज़रूरियात के मुताबिक एक नया डेवलपमेंट पैराडाइम डेवलप करने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू वेरी मच, बहुत ही इंफॉर्मेटिव और बहुत ही डिटेल्ड प्रेजेंटेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करूंगी कि आप शेयर कर दीजिएगा, वी यूजुअली डू शेयर आवर प्रेजेंटेशंस इन ग्रुप। और आई विश कि ये कोई प्रॉपर कॉरिडोर्स तक पहुंचेंगे सारी चीज़ें। देयर सो मेनी पॉलिसी रिलेटेड सजेशंस ओवर हियर, देयर रिकमेंडेशंस ओवर हियर, एंड देयर प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेबल प्लान्स एंड स्ट्रेटजीज एज वेल। तो थैंक
थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन दिस प्लेटफॉर्म. और अगर कोई सवाल पूछना चाहे वेरी क्विक क्वेश्चन बिकॉज आवर नेक्स्ट ट्रेनर सैफ इज हियर विद अस और वो बाय द वे हमें फ्रीलांसिंग सिखाते हैं. सो वी हैव अ वेरीड स्किल बिल्डिंग सॉर्ट ऑफ प्रोग्राम दैट वी आर ट्राइंग टू टीच टू आवर स्टूडेंट्स ओवर हियर. अगर कोई सवाल पूछना चाहे तो प्लीज क्विक क्वेश्चंस और कमेंट्स आर मोस्ट वेलकम. Okay, a lot of things have been elaborated and I'd like to thank you once again on behalf of Skillers. Aapne itna waqt bhi nikala, itni mehnat se ye detailed presentation bhi hame di. Which area do we need to work on most? Is it data science and economics? Achha, ye sawal kisi ne poocha hai ki kaun se area par kaam hona chahiye. Areas to bahut sare identify hue hain, mera khayal hai presentation mein bade elaborate bhi hue hain. अगर आप इसका कोई जवाब देना चाहें एज अ करियर को पूछ रही हैं, फलक पूछ रही हैं कि कौन से एरिया में हमें जाना चाहिए, प्रॉबेबली ये चाह रही हैं कि इन फ्यूचर ये क्या हेल्प कर सकती हैं पाकिस्तान की, तो विच एरिया इज बेटर, डेटा साइंस या इकोनॉमिक्स, ये पूछ रही हैं. देखिए एरियाज तो एरिया इट्सेल्फ कोई अच्छा और बुरा नहीं होता. हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमने उसको यानी कैसे हैंडल करना है और हमारे अपने ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, हम क्या करना चाहते हैं, हमारी स्किल्स क्या हैं, अपनी हम कैपेसिटी को देखते हुए अपने लिए एक फील्ड चूज करें और फिर उसमें हम स्टेडफास्ट भी रहें, उसको बहुत ज़्यादा क्विकली चेंज भी ना करते रहें. तो यानी एरिया इटसेल्फ कोई अच्छा और बुरा नहीं होता, सारे एरियाज अच्छे होते हैं. ये हमारे लिए चैलेंज होता है कि हमने कैसे उसको अच्छा बनाना है. तो माइक्रो लेवल पे पाकिस्तानी इकोनॉमिक्स को और उसके सिनेरियो को, उसमें अपॉर्चुनिटीज और चैलेंजेस को अंडरस्टैंड करने के लिए दिस वाज अ वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन. और किसी वक्त इंशाल्लाह हम आपको माइक्रो लेवल पे भी कुछ चीज़ें समझने के लिए जो है फिर से जहमत देंगे. थैंक यू वेरी मच. दिस वाज आसिफ लुकमान काजी साहब फ्रॉम इस्लामाबाद. थैंक यू. वालेकुम अस्सलाम. Thank you.